नाभि भी तो हटी हुई है, इसका मतलब आपकी बहुत तीखी कब से? मतलब बहुत ज्यादा। ये कब से है? काफी टाइम से हो गया, जब से मैंने ऑफिस ज्वाइन किया तब से। तो खाना दिन में पूरे दिन बाहर रहता है या अंदर ही रहता है? मतलब अपने घर का भी खाती हो? ज्यादा टाइम मैं बाहर ही खाती हूँ। ज्यादा टाइम तक मैं बाहर ही खाती हूँ। चलन बन गया आजकल बाहर का खाना, तो नेचुरल है, पूरा दिल्ली ही बाहर का खाना खाता है। बस छोड़ दो, छोड़ दो, लूज छोड़ दो। पैर मोड़ दो ना, पैर मोड़ो, बस पैर मोड़ दो ना, पेट की तरफ मोड़ दो, पैर की तरफ मोड़ो, बस मोड़ दो, बस। थोड़ा सा आगे मैम, थोड़ा सा आगे, ऐसे करना। ये वाला घुटना मोड़िए, नीचे मेरी टांग सीधी मैम, ये वाला हाथ मुझे दिखाओ, ये वाला हाथ मुझे दिखाओ, ऐसा पकड़ो, दोनों उंगली में उंगली पकड़ो, दोनों हाथ इधर रखो, फेस थोड़ा सा इस तरफ अपनी शोल्डर की तरफ छोड़ो। एक लंबा सांस लो मैम, छोड़ो बाहर। अब आप दूसरी तरफ को, इस तरफ नीचे वाली टांग सीधी मैम, आप इस घुटने को मोड़ो आप, ये वाला हाथ दिखाओ मुझे, ऐसा पकड़ो। मैम बॉडी बिल्कुल लूज रखना, एक लंबा सांस लो आप, छोड़ो बाहर। एक सांस लो, सांस लेकर छोड़ दो, ढीला छोड़ दो, ढीला छोड़ दो, नस खोल लेते हैं, ढीला छोड़ दो, ढीला छोड़ दो। Separa un poquito más, todo lo que puedas. Más. Y ahora levantar eso. Fuerza. Muy bien. Vamos a darle un poco de movilidad a esos pies. Duele un poco, sigue, cierto. Lo reconozco. Disfruta, prevaleces. Toma aire. वेरी गुड, वेरी गुड। दवाई और दवाई, वेरी गुड। जोर से, जोर, इसको सीधा करें। Relax. A bit closer, hands. Perfect. And little bit wide, like this, and let me keep my hands inside. Yeah. And see, interlock your hands. Keep your hands like this, and interlock your fingers. Okay. Yeah. Look straight. And same here. Okay. Be free, and Yeah. keep your hands little bit closer. Yeah. Perfect. Breathe in. Breathe out. Done. Oh. Okay. Yeah.